को ये बादल क्या रोकेंगे, ये तो है तपती ज्वाला, आग में क्या झोंकेंगे, उदय की इन किरणों को ये बादल क्या रोकेंगे, ये तो है तपती ज्वाला, आग में क्या झोंकेंगे। ये धरती रोशन करेगा, उदय होगा, रोकेगा रुकेगा, उदय होगा, अंबर भी झुकेगा, उदय होगा, वेट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बढ़ाओ, 5 पे तो आओ रोकेगा मगर कोशिश रुकेगा, करो थोड़ा। उदय होगा, नंदिनी अंबर भी झुकेगा, थोड़ा उदय बढ़ाने की होगा। जरूरत है बेटा, वेट के अकॉर्डिंग आपको। यू भी ठीक है। देखो बेटा, इसमें सभी का फिटनेस अच्छा है, अगली बार कोशिश करनी हो और अच्छा है। ये आप 1-2 का था तो उससे बता चुका हूँ, 1-2 को इम्प्रूव करने की जरूरत है। बाकियों का किसी का गुड है और किसी का वेरी गुड है। गुड वेरी गुड बहुत अच्छा है, सभी का मतलब 5 से ऊपर है ना, 5 के ऊपर है तो सभी का अच्छा है। सभी का 1-2 का बात छोड़ के बाकी सभी का अच्छा है। तो कोशिश करना है कि फाइट में थक जाते हो ना, डाउन में आती है तो वो चीज़ तो आपको करेगा इम्प्रूव हो चुका है। तो ये मत सोचना थक गए हो रुक रहा हो, उसमें रुकना नहीं है। यही चीज़ आपको कहाँ काम आएगी, फाइट में थक जाते हो ना तब काम आएगी। इंडोरेंस बन चुका है, निकाल देना दिमाग से टक्कर है वही हो रहा है। आज इसमें अच्छा किया है आप लोगों ने, बाकी 1-2 का बेकार आया था, बाकी सब ने अच्छा किया। ठीक है, और कुछ डाउट किसी को, इंजरी किसी को? बॉक्सर सावधान, विश्राम, सावधान, ब्रेक ऑफ। बजरंग बली की जय, बजरंग बली की जय, बजरंग बली की जय।